हाय एवरीवन। कल से ही मैं हल्का सा सर्दी जुकाम जैसे मेरे को फीलिंग आ रही है, तो मैं अपने रूटीन से हट के मैं हनी तो मैं डेली लेती हूँ एक टाइम अपने दूध के साथ। सो रूटीन से हट के मैं 1 चम्मच एक्स्ट्रा हनी ले रही हूँ। और इस हनी के बारे में मैंने बहुत अच्छी वीडियो बनाई हुई है, बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। सो उस वीडियो को ज़रूर जाके देखिए कि हनी की क्या बेनिफिट्स है और ये कैसे हमारे हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 1 चम्मच एक्स्ट्रा हनी लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस हनी के बारे में बात कर रही थी आप लोगों से, ये है फॉरएवर बी हनी। सो मैं आज इस हनी को 1 चम्मच एक्स्ट्रा ले रही हूँ और फिर मैं आप लोगों को बताऊंगी कि जब मैंने ये देखिए बिल्कुल डार्क है, बिल्कुल डार्क, बहुत डिलीशियस है। तो फिर